हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आशा करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा छोटा सा टॉपिक है हार्ट साउंड, जो कि कार्डियोवैस्कुलर के अंदर आता है। ये हमारा मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग का टॉपिक है, कार्डियोवैस्कुलर। तो उसमें हम लोग हार्ट साउंड देखने वाले हैं, ठीक है। धीरे धीरे करके मैं सारा वीडियो आप लोग के साथ डील करूँगी। सारा टॉपिक जो है उसे मैं डील करने वाली हूँ, इसलिए आप चैनल को कर दे सब्सक्राइब, लाइक एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर। तो चलिए दोस्तों, हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो हर्ट साउंड क्या होता है। हर्ट साउंड आर प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजिंग ऑफ हर्ट वल्व। जो हर्ट वल्व होता है हमारा, उसके क्लोज होने पे हमारा एक साउंड प्रोड्यूस होता है, उसी को हम लोग हर्ट साउंड कहते हैं। और सवाल ये आता है कि जो हर्ट वल्व होता है वो क्या होता है। तो हर्ट वल्व आपने सुना होगा कि सेमी ल्यूनर वल्व एंड आर्ट्रोवेंट्रिकुलर वल्व। तो देखिए दोस्तों, हार्ट वल्व के बारे में थोड़ा सा जान लेते हो। तो हार्ट वल्व क्या होता है दोस्तों, कि इन ये जो है दोस्तों, हार्ट वल्व वो प्रिवेंट करता है बैक फ्लो ऑफ ब्लड का, ठीक है। मतलब एक बार अगर ब्लड का फ्लो हो चुका है कहीं पे, ठीक है, मतलब किसी आर्टरी या वेन से हमारा ब्लड निकल चुका है, ठीक है, तो वहाँ पे हमारा बैक फ्लो से वो प्रिवेंट करता है हार्ट का जो वल्व है वो, ठीक है। तो कितनी टाइप्स का हार्ट वल्व होता है ये हम लोग थोड़ा देखेंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हो दोस्तों, जो टाइप्स ऑफ हार्ट वल्व होता है वो दो, हमारा सेमी ल्यूनर वल्व होता है एंड नीचे जो है हमारा दो आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर वल्व होता है, जिसे हम लोग एबी वल्व भी बोलते हैं। अब सवाल ये आता है कि ये दोनों जो हार्ट वल्व है, दो हार्ट वल्व है हमारा, सेमी ल्यूनर एंड आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर, वो कहाँ कहाँ प्रेजेंट होता है। तो सबसे पहले सेमी ल्यूनर वल्व। सेमी ल्यूनर वल्व जो होता है दोस्तों, वो हमारा ग्रेट अरोटा एंड लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में प्रेजेंट होता है, ताकि हमारा जो वेंट्रिकल से जो ब्लड अरोटा के थ्रू हमारे बॉडी में ट्रांसमिट होता है, वो ब्लड का बैक फ्लो, मतलब कि दोबारा वो लेफ्ट वेंट्रिकल में ही वापस ना आ जाए, इसके लिए वहाँ पे एक वल्व प्रेजेंट होता है। मतलब कि एक अवरोधक हम इसे बोल सकते हैं। एक अवरोधक जो कि सेमी ल्यूनर वल्व हम उसे कहते हैं, वो प्रेजेंट होता है अरोटा एंड लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में, ठीक है। तो ये बैक फ्लो से मतलब हमारा जो ब्लड है उसके बैक फ्लो से बचाता है, ठीक है। एंड एक तो हो गया हमारा ऑर्टिक वल्व एंड सेकेंड है हमारा पल्मोनरी वल्व। तो पल्मोनरी वल्व जो होता है दोस्तों, पल्मोनरी वल्व भी सेमी ल्यूनरी वल्व है। सेमी ल्यूनर वल्व में दो वल्व आता है, ऑर्टिक वल्व एंड पल्मोनरी वल्व। तो ऑर्टिक वल्व हम देख चुके हैं एंड पल्मोनरी वल्व जो होता है दोस्तों, वो पल्मोनरी ट्रंक एंड राइट वेंट्रिकल के बीच में होता है। तो हमारा जो राइट वेंट्रिकल से जो ब्लड निकलता है वो दोस्तों लंग्स में जाता है। किसके थ्रू जाता है, कौन सा मतलब ये कौन सा वे है, कौन सा रास्ता है, तो वो है दोस्तों पल्मोनरी आर्टरी, पल्मोनरी अरोटा या आर्टरी हम बोल सकते हैं। उसके थ्रू हमारा ये राइट वेंट्रिकल से लंग्स में ब्लड जाता है। तो आप एक चीज़ नोटिस कर रहे होंगे दोस्तों, ऑर्टिक वल्व एंड पल्मोनरी वल्व दोनों जो होता है वो सेमी ल्यूनर वल्व है एंड सेमी ल्यूनर वल्व उस रास्ते में प्रेजेंट होता है, उस आर्टरी में प्रेजेंट होता है, अरोटा में प्रेजेंट होता है, जो कि लंग से ब्लड को बाहर निकालता है। तो अरोटा भी जो है लंग से जो हमारा लेफ्ट वेंट्रिकल से है उससे ब्लड को बाहर निकाल के बॉडी में सर्कुलेट करता है। एंड पल्मोनरी वल्व जो ये पल्मोनरी आर्टरी भी है, वो भी हमारा राइट वेंट्रिकल से ब्लड को लंग्स में ट्रांसमिट करता है। अब हम लोग आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर वल्व के बारे में पढ़ते हैं। तो दोस्तों, दो आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर वल्व होता है। तो कौन कौन से हैं वो दोनों, एक तो होता है ट्राइकैप्सिड वल्व होता है एंड सेकेंड जो होता है लेफ्ट आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर वल्व, इसे हम लोग बाइकप्सिड, कस्पिड एंड मिट्रल वल्व भी बोलते हैं। तो ट्राइकस्पिड के बारे में थोड़ा सा देखते हैं। तो ट्राइकस्पिड जो होता है दोस्तों, याद रखिएगा, राइट आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर वल्व होता है। मतलब कि जो आर्टरी और आर्ट्रियम और वेंट्रिकल्स जो होता है, दो दो चैम्बर होता है हार्ट का, उसके बीच में प्रेजेंट होता है राइट साइड में ट्राइकैप्सिड वल्व। एंड जो लेफ्ट आर्ट्रियोवेंट्रिकुलर वल्व होता है दोस्तों, वो बाइकैप्सिड भी इसे बोलते हैं। ये हमारा लेफ्ट आर्ट्रियम और राइट ये लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में प्रेजेंट होता है। ये भी हमारा बैक फ्लो से बचाता है, ठीक है। जब हम लोग का वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है तो हमारा जो ब्लड है वो क्लोज हो जाता है, ताकि वो बैक फ्लो ना हो पाए, ठीक है। तो आई होप आप लोग समझ गए होंगे। तो हम लोग अपना टॉपिक जो हार्ट साउंड है उस पर आते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि हमारा जो ये जो हमारा हार्ट वल्व है वो क्लोज होता है तो साउंड प्रोड्यूस होता है, उसी को हम लोग हार्ट साउंड बोलते हैं। तो क्यों क्लोज होता है ये भी आप समझ गए होंगे, ताकि जो ब्लड है उसका बैक फ्लो ना हो पाए, इसीलिए। ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल देयर आर 4 साउंड, बट इन अ नॉर्मल हार्ट
ओनली फर्स्ट एंड सेकेंड साउंड आर हेयर्ड थ्रू ऑर्डिनरी स्टेटोस्कोप, मतलब कि स्टेटोस्कोप से हम दो ही साउंड को सुन सकते हैं अगर ये हमारा जो हर्ट है वो नॉर्मल है तो। ऐसे जनरली 4 टाइप्स ऑफ हर्ट साउंड होते हैं, लेकिन फर्स्ट एंड सेकेंड हमारा नॉर्मल हर्ट में सुनने को मिलता है, एंड बाकी जो थर्ड और फोर्थ होता है वो पैथोलॉजिकल कंडीशन दैट मीन डिजीज कंडीशन में हमें सुनने को मिलता है। तो ये चीज़ नोट करने वाला है। एंड इसे हम लोग क्लासिकल हर्ट साउंड भी बोलते हैं एंड नॉर्मल हर्ट साउंड बोलते हैं, किसको, फर्स्ट एंड सेकेंड हर्ट साउंड को। एंड नाउ फर्स्ट हर्ट साउंड को हम लोग S1 भी बोलते हैं। कब प्रोड्यूस होता है? प्रोड्यूस बाय क्लोजर ऑफ AV वल्व एट द बिगनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल। जैसा कि आप लोगों को पता है जो AV वल्व होता है, आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर वल्व, जो कि प्रेजेंट होता है आर्ट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में, वो जब क्लोज होता है तो S1 साउंड प्रोड्यूस होता है। कब क्लोज होता है? वेंट्रिकुलर सिस्टोल के टाइम में, ठीक है। एंड ड्यूरेशन क्या होता है? 0.10 to 0.17 सेकेंड। एंड ठीक है, साउंड तो प्रोड्यूस हो गया, अब क्या मतलब आवाज़ क्या होगा? लब का आवाज़ होगा, मतलब लब सुनाई देगा हम लोग को एस फर्स्ट साउंड में। एंड नाउ सेकेंड हर्ट साउंड। Second heart sound produced by closure of semi-lunar valve at the beginning of ventricular diastole, मतलब कि ventricular diastole के टाइम में सेमी ल्यूनर वल्व जो है वो क्लोज हो जाता है, उसी टाइम में हम लोग को S2 सुनाई देता है। जो साउंड होता है वो डब का साउंड होता है, मतलब कि साउंड जो प्रोड्यूस होता है वो डब, मतलब फर्स्ट जो साउंड होता है वो लब होता है, सेकेंड डब होता है। एंड नाउ S3 साउंड, द थर्ड साउंड ऑल्सो कॉल्ड वेंट्रिकुलर गैलोप। इसे हम लोग वेंट्रिकुलर गैलोप बोलते हैं थर्ड साउंड को, जो कि मतलब अगर 30 साल से कम उम्र है तो वो नॉर्मल है, अगर 30 साल से ज़्यादा उम्र का व्यक्ति है तो उसमें ये एबनॉर्मल माना जाएगा। एंड इट अकर ड्यू टू रशिंग ऑफ ब्लड ड्यूरिंग ये वेंट्रिकुलर फीलिंग, ठीक है। ये कब सुनाई देगा हम लोग को? रशिंग ऑफ ब्लड ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर फीलिंग। एंड इट जनरेट ड्यू टू वाइब्रेशन ऑफ वेंट्रिकुलर वॉल इन कंडीशन लाइक, कौन कौन से कंडीशन में ये हार्ट साउंड सुनाई देगा? हार्ट फेलुअर, वल्वर रिगजिटेशन। तो ये दो कंडीशन है जिसमें हम लोग को S3 सुनाई देता है। ये दोनों पैथोलॉजिकल डिजीज कंडीशन है, हार्ट फेलुअर एंड रिगजिटेशन। एंड अगर ये 30 साल से कम की उम्र में है तो वो नॉर्मल कहलाएगा। और अब हम लोग चलते हैं S4 पे। नाउ फोर्थ साउंड S4, इट इज ऑडिबल ओनली इन पैथोलॉजिकल कंडीशन, मतलब कि जैसा कि हम लोग S3 देखे थे वो नॉर्मल कंडीशन में भी देखने को मिलता है। एंड अगर 30 साल से ज़्यादा का उम्र का व्यक्ति है तो उसमें वो एबनॉर्मल में, मतलब वो एबनॉर्मल होगा। और कार्डियक फेलुअर और वल्वर रिगजिटेशन के केस में वो देखने को मिलता है S3 साउंड। लेकिन S4 साउंड जो होता है दोस्तों पैथोलॉजिकल कंडीशन में देखने को मिलता है, एंड ये कार्डियक हाइपरट्रॉफी कंडीशन में जनरली देखने को मिलता है। ये कब प्रोड्यूस होता है? प्रोड्यूस ड्यूरिंग आर्ट्रियल सिस्टोल इफ देयर इज रेसिस्टेंस ऑन वेंट्रिकुलर फीलिंग, ठीक है। एंड इट ऑल्सो कॉल्ड पैथोलॉजिकल आर्ट्रियल साउंड और आर्ट्रियल गैलोप। थर्ड वाले को हम लोग वेंट्रिकुलर गैलोप बोलते थे एंड इसको आर्ट्रियल गैलोप बोलते हैं। वो हार्ट मर्मर एंड कार्डियक मर्मर। और तो इसमें हम देखते हैं तो हार्ट मर्मर नाम आप सुने होंगे, ठीक है, क्लिनिकल पोस्टिंग में। तो ये एबनॉर्मल हार्ट साउंड होता है, क्लिकिंग, रसिंग, गर्गलिंग नॉइज लाइक, मतलब सुनने को मिलता है। कब मिलता है? बिफोर एंड आफ्टर ये जो हम लोग हार्ट साउंड मतलब मेजर करते हैं उस टाइम, ठीक है। तो ये कब होता है? ये वल्वर डिजीज लाइक स्टेनोसिस इनकम्पिटेंस, स्टेनोसिस मतलब नैरोइंग हो जाता है, ठीक है। जैसे आर्टेरियल स्टेनोसिस जो पाथवे होता है आर्ट्रियम का वो नैरो हो जाता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं आर्टेरियल स्टेनोसिस, ठीक है। पैलो ये हर जगह स्टेनोसिस देखने को मिलता है डिजीज कंडीशन में, लेकिन हार्ट के केस में हमारा वही आर्टेरियल स्टेनोसिस, ये वेंट्रिकल स्टेनोसिस। एंड सेप्टल डिफेक्ट हो गया, ठीक है, वेस्कुलर डिफेक्ट हो गया। वेस्कुलर डिफेक्ट PDA हमारा कंजेनाइटल एसेनोटिक डिजीज़ होता है हमारा, ये चाइल्ड में देखने को मिलता है, बच्चे लोग जो न्यू बॉर्न होते हैं ना उसमें। तो आई होप दोस्तों आपको ये टॉपिक समझ आ गया होगा। अगर कोई भी किसी भी किस्म का डाउट है तो प्लीज़ आप बेझिझक हमसे पूछ लें। एंड हमारे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। एंड नेक्स्ट वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए वो ज़रूर बताएं। थैंक यू सो मच।